और आ रहा है दिखा दूँ एक बार ये ठीक है। क्या नाम है सर आपका? पवन कुमार। है ना 27 है सर। मोबाइल नंबर 97 वारंटी कार्ड हम आगे भेजते हैं कंपनी में आपका। इसको चालू कर सिम कार्ड डालना भी देगा? नहीं अभी नहीं, बाद में। वो तो प्रॉब्लम होगी तो वो तो आपके पास ही आएंगे ना। सिम कार्ड तो चलेगी, नया है ना। नहीं मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ, कितना होता है ना कस्टमर हैंड टू हैंड करवा के जाते हैं। स्क्रीन पर फेसबुक पहुँच कैमरा चालू करिए। एक बार फ्रंट का कर लो। फ्रंट पे जाओ। ठीक है, फुल साइज करना तो फुल आप पता। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं इसमें, जैसे आजकल जैसे वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो आप और साथ में आप फ्रंट कैमरा वो भी ऑप्शन कर सकते हो। और इसको डबल वीडियो ऐसे अच्छा दादा हाँ ये भी ऑप्शन है बहुत सारे। 60 फ्रेम पे भी कर सकते हो आप। अब फ़ोन अंदर ही पैक कर दो या बाहर रखो?